Okay, so hello everyone. This is the part 2 of our video lecture blood. Basically, in the earlier part we had discussed about composition and functions of blood, process of hemopoiesis. In this video we'll be discussing about characteristics of RBC WBC platelets, mechanism of blood clotting and importance of blood groups. So let's start. Just a quick recap of the lecture we had in the past. So basically humne ye dekha tha ki blood is composed of two parts. 55% of the volume of blood is occupied by plasma and 45% is the cellular fraction which is occupied in the blood volume. The study of blood is known as hematology. We had also seen the constituents of plasma, which is water 90 to 92%, and other substances like plasma proteins, inorganic salts, nutrients principally from digested foods, waste materials, hormones and gases. We had also discussed about the functions of blood. There were 7 functions. Process of hemopoiesis. We had learned about the pluripotent stem cell, which divides into myeloid stem cell and lymphoid stem cell. Myeloid stem cell further produces RBC, that is erythrocytes, platelets, eosinophils, basophils, neutrophils and monocytes. Whereas lymphoid stem cell produces T lymphocyte, B lymphocyte and natural killer cell. The myeloid stem cell and lymphoid stem cell undergoes various processes, 2 steps basically, to produce all these cells. First is myeloid stem cell have the ability to produce progenitor cells, also known as CFU, that is colony forming unit. The E, M, E, G, and G, M designation written after the CFU denotes the cell which it will produce further, that is E stands for erythrocytes, MEG stands for megakaryocytes and GM stands for granulocyte macrophage. Also, this further produces precursor cells or blasts like proerythroblast, megakaryoblast, eosinophilic myeloblast, basophilic myeloblast, myeloblast, monoblast, T lymphoblast, B lymphoblast, NK lymphoblast. One point we need to note over here is lymphoid stem cell does not produce progenitor stem cells, whereas myeloid stem cells can produce progenitor cells. Okay. Now our topic for today, RBC erythrocytes. First of all, the count. Male, it is 4.5 to 6.5 million per mm cube. Female, 3.8 to 5.8 millions per mm cube. These are biconcave discs. We can see in the diagram, it is of biconcave shape. Non-nucleated. Major function is transport of gas, particularly oxygen. Lifespan is about 120 days. The process of development of red blood cells from stem cells takes about 7 days and is known as erythropoiesis. मतलब स्टेम सेल से फाइनल एरिथ्रोसाइट बनने का प्रोसेस को 7 डेज लगता है एंड उसको हम लोग एरिथ्रोपोएसिस बोलते हैं. ओके. बोथ विटामिन B12 एंड फॉलिक एसिड आर रिक्वायर्ड फॉर द सिंथेसिस ऑफ आरबीसी. द हार्मोन दैट रेगुलेट्स रेड ब्लड सेल प्रोडक्शन इज एरिथ्रोपोएटिन, प्रोड्यूस्ड मेनली बाय द किडनी. आरबीसी के प्रोडक्शन को रेगुलेट करने वाले हार्मोन को हम लोग एरिथ्रोपोएटिन बोलते हैं एंड ये एरिथ्रोपोएटिन इज सिक्रेटेड बाय द किडनी. Primary stimulus to increased erythropoiesis is hypoxia. Hypoxia is a condition in which oxygen is deficient in the body cells. Hypoxia can result from anemia. Anemia meaning low red blood cell count, low blood volume, poor blood flow, reduced oxygen content of inspired air, which majorly takes place at higher altitudes, or lung disease. तो ये सब causes है which can result into hypoxia, like anemia, low blood volume, अगर आपको poor blood flow है, अगर आप high altitude पे हो या फिर आपको कोई particular lung disease है तो आपको hypoxia हो सकता है और hypoxia erythropoiesis को stimulate करता है. Breakdown or hemolysis of RBC is carried out by phagocytic reticuloendothelial cell. RBC के breakdown को ही हम लोग hemolysis बोलते हैं और this is carried out by reticuloendothelial cell. Phagocytosis means engulfing. The main sites of hemolysis are spleen, bone marrow and liver. Spleen, bone marrow and liver, ये 3 main जगह है जहाँ पे hemolysis होता है. Iron released by the hemolysis is reused by the body. Iron जो release होता है वो body reuse कर लेती है. Biliverdin formed from the heme part of hemoglobin
is reduced to bilirubin and then transported to liver and excreted as a constituent of bile. Hemoglobin, RBC में hemoglobin भी होता है, तो hemoglobin के breakdown की वजह से जो heme part बनता है उससे biliverdin बनता है. ये biliverdin reduce हो जाता है bilirubin में. ये bilirubin transport होता है liver में and then it is excreted as a constituent of bile. So basically hemoglobin को तोड़ा, heme बनाया. हीम से क्या बना? बिलीवर्डिन. बिलीवर्डिन रिड्यूस होता है बिलीरुबिन में, फिर बिलीरुबिन ट्रांसपोर्ट होता है लिवर में एंड लिवर से इट इज एक्सक्रीटेड एज अ कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ बाइल. आरबीसी के मेन पॉइंट्स: बाइकॉनकेव डिस्क, नॉन न्यूक्लिएटेड, लाइफ स्पैन उसका 120 दिन है. फिर इसके प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन, डेवलपमेंट ऑफ आरबीसी को एरिथ्रोपोएसिस बोलते हैं, विच मिनिमम टेक्स प्लेस 7 days. विटामिन B12 एंड फॉलिक एसिड आर नेसेसरी फॉर द सिंथेसिस ऑफ आरबीसी. एरिथ्रोपोएटिन वाला पॉइंट विच रेगुलेट्स द रेड ब्लड सेल प्रोडक्शन. स्टिम्युलस टू एरिथ्रोपोएसिस इज हाइपोक्सिया एंड बिलीवर्डिन, देन विच इज रिड्यूस टू बिलीरुबिन, देन ट्रांसपोर्टेड टू लिवर एंड एक्सक्रीटेड एज अ कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ बाइल. ब्रेकडाउन ऑफ हिमोलाइसिस इज कैरिड आउट बाय रेटिक्यूलो एंडोथिलियल सेल्स एंड द मेन साइट आर स्प्लीन, बोन मैरो एंड लिवर. Hemoglobin. Hemoglobin is a large complex molecule containing a globular protein that is globin and a pigmented iron containing complex called heme. मतलब hemoglobin में एक globin होता है और heme होता है. Each hemoglobin molecule contains 4 globin chains and 4 heme units, each with 1 atom of iron. अभी मैं आपको डायग्राम से समझाती हूँ. This coiled structures are globin chains and this plate-like structure are the heme units. So, 4 globin ke chains aur 4 heme units. Aur har ek heme unit pe ek atom of iron hai. Ye semicircular atom dekh rahe ho? This is iron. So, total 4 atom of iron bhi hai humare paas. Each atom of iron can combine with an oxygen molecule. This means that a single hemoglobin molecule can carry up to 4 molecules of oxygen. Har ek हीम यूनिट पे एक एटम ऑफ आयन है, तो एक एटम ऑफ आयन कंबाइंस विद एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, दूसरा विद दूसरा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, थर्ड विद द थर्ड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल एंड फोर्थ विद द फोर्थ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. तो इसका मतलब है कि एक हीमोग्लोबिन यूनिट कैरी करेगा 4 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन. मेल का वैल्यू है 13 to 18 ग्राम पर 100 ml, फीमेल इट इज 11.5 to 16.5 ग्राम पर 100 ml. पॉइंट टू बी नोटेड हियर इज हीमोग्लोबिन कंसिस्ट ऑफ ग्लोबिन एंड हीम. ईच हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल में 4 ग्लोबिन चेन्स है और 4 हीम यूनिट्स है. ईच हीम यूनिट कंसिस्ट ऑफ 1 एटम ऑफ आयन. सो टोटल एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल 4 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन कैरी कर सकता है और उसके वैल्यूज. अभी डब्ल्यूबीसी. डब्ल्यूबीसी में प्रिंसिपली 2 टाइप्स है, एक ग्रेन्युलोसाइट और अग्रेन्युलोसाइट. अभी ऐसा क्यों? ग्रेन्युलोसाइट मतलब इन डब्ल्यूबीसी के साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है और अग्रेन्युलोसाइट के साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स नहीं प्रेजेंट है. सी, दीज आर द ग्रेन्यूल्स विच आर प्रेजेंट एंड अग्रेन्युलोसाइट में ऑल्सो यू कैन ऑब्जर्व देर आर नो ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट. ऑल ग्रेन्युलोसाइट्स हैव मल्टी लोब्ड न्यूक्लियस इन देयर साइटोप्लाज्म. इसके न्यूक्लियस मल्टी लोब्ड होते हैं. अभी हम लोग ग्रेन्युलोसाइट्स में 3 टाइप्स है, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल एंड बेसोफिल्स. Neutrophils. These are small, fast and active scavengers, protect the body against bacterial invasion and remove dead cell and debris from the damaged tissues. They are attracted in large numbers to any area of infection by chemicals called chemotaxins released by the damaged cells. हमारे damaged cells एक chemical secrete करता है chemotaxins. So chemotaxin have the ability to attract neutrophils to the site of infection. Neutrophils are highly mobile and squeeze through the capillary walls in the affected area by diapedesis. ये ability of neutrophils कि वो squeeze हो सकते हैं through the capillary wall is called as diapedesis. Their numbers rise very quickly in an area of damaged or infected tissue. They engulf and kill bacteria by phagocytosis. Their nuclei consist of 6 lobes. And on an average, its life is 6 to 9 hours in the bloodstream. Abhi eosinophils.
Eosinophils' major role appears to be in the elimination of parasites such as worms, which are too big to be phagocytosed. मतलब वर्म्स का साइज अगर बड़ा होगा, बहुत बड़ा होगा, तो वी पर्टिकुलरली जो लीड रोल प्ले करता है दैट वुड बी इओसिनोफिल्स. दे आर सर्टन टॉक्सिक केमिकल्स स्टोर्ड इन देयर ग्रैन्यूल्स विच दे रिलीज व्हेन द इओसिनोफिल बाइंड टू एन इन्फेक्टिंग ऑर्गेनिजम्स. लोकल अक्यूमुलेशन ऑफ इओसिनोफिल्स में अकर इन एलर्जिक इन्फ्लेमेशन सच एज अस्थमा एंड स्किन एलर्जीज. अस्थमा या स्किन एलर्जीज जब होता है तब अक्यूमुलेशन इओसिनोफिल्स का हो जाएगा वहां पे. बेसोफिल्स, बेसोफिल्स आर क्लोजली एसोसिएटेड विथ एलर्जिक रिएक्शन, कंटेन साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स पैक्ड विथ हिपेरिन एंड एंटीकोएगुलेंट, हिस्टामिन एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट एंड अदर सब्सटेंसेस, सॉरी हिस्टामिन एंड इन्फ्लेमेटरी एजेंट एंड अदर सब्सटेंसेस दैट प्रमोट इन्फ्लेमेशन. मतलब बेसोफिल में प्राइमरीली क्या स्टोर्ड है, हिस्टामिन और हिपेरिन. हिपेरिन इज एन एंटीकोएगुलेंट एंड हिस्टामिन इज एन इन्फ्लेमेटरी एजेंट. Usually the stimulus that causes basophils to release the contents of their granules is an allergen, an antigen that causes allergy of some type. मतलब जब भी बेसोफिल को एक एंटीजन दिखेगा तो that would be a stimulus to release the contents. This is the diagram of neutrophil, this is eosinophil and this is basophil. These are granulocytes, they have multilobed nucleus and all three majorly play role in एज अ स्कैवेंजर. कभी एलर्जिक इन्फ्लेमेशन की वजह से, कभी एलर्जिक रिएक्शन की वजह से, दे हैव देयर ओन पर्टिक्यूलर रोल्स. अग्रेन्युलोसाइट्स, अग्रेन्युलोसाइट्स हैव लार्ज न्यूक्लियस एंड नो साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स. ओके, मोनोसाइट्स, दीज आर द लार्जेस्ट डब्ल्यू बी सी. इंपॉर्टेंट पॉइंट, विच आर द लार्जेस्ट डब्ल्यू बी सी, मोनोसाइट्स. सम सर्क्यूलेट इन द ब्लड, दे आर एक्टिवली मोटाइल एंड फैगोसाइटिक. Some migrate to tissues and develop into macrophages. मतलब इनमें से कुछ है जो बहुत मोटाइल होते हैं एंड फैगोसाइटिक फंक्शन कैरी आउट करते हैं एंड ब्लड में ही रहते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो पर्टिकुलर टिश्यूज पे माइग्रेट हो जाते हैं और मैक्रोफेजेस में बदल जाते हैं. कुछ ब्लड में ही रह के फैगोसाइटोसिस करते हैं, कुछ टिश्यूज में जाके मैक्रोफेजेस बन जाते हैं. Macrophages have important functions related to inflammation and immunity. Macrophages ke do important functions hai. First, inflammation and second is immunity. They are actively phagocytic and are much more powerful and longer lived than small neutrophils. Neutrophils ke comparison mein monocytes are actively powerful and longer lived. They synthesize and release an array of biologically active chemicals called cytokines, including interleukin 1. Lymphocytes. Lymphocytes are smaller than monocytes. Some circulate in the blood, but most are found in the tissues, including lymphatic tissues such as lymph nodes and the spleen. इसके नाम में ही lymph है, तो ये basically lymphatic tissues like lymph nodes and spleen में ज्यादा पाए जाते हैं. Although all lymphocytes develop from only one type of stem cell, which is lymphoid stem cell, the final stages in the development leads to formation of two different types of lymphocytes, T lymphocytes and B lymphocytes. ये हमने hemopoiesis के lecture में अच्छे से पढ़ा है. Thrombocytes. Thrombocytes मतलब platelets. The values for this is 2 lakh to 3 lakh 50,000 per mm cube. Very small discs, 2 to 4 micrometer in diameter. These are also non-nucleated. The mechanisms that regulate platelet numbers are not fully understood, but the hormone thrombopoietin from the liver stimulates platelet production. Jaise erythrocytes, that is RBC ke liye, the hormone that was responsible was erythropoietin. Similarly, thrombocytes ke liye, thrombopoietin is responsible. Erythropoietin was released by kidney, thrombopoietin is released by liver. Lifespan 8 to 11 days. Those not used in hemostasis are destroyed by macrophages, mainly in the spleen. जो यूज नहीं होते हैं, hemostasis means basically blood clotting. तो blood clotting के लिए जो नहीं यूज होते हैं वो destroy किए जाते हैं in the spleen. About a third of platelets are stored within the spleen rather than in the circulation. This is an emergency store that can be released as required to control excessive bleeding.
अबाउट अ थर्ड ऑफ प्लेटलेट स्टोर किए जाते हैं स्प्लीन में रेदर देन इन द सर्क्युलेशन एंड दिस एक्ट्स एज एन इमरजेंसी स्टोर टू हील टू कंट्रोल एक्सेसिव ब्लीडिंग. नाउ वील गोइंग टू बी टॉक अबाउट मैकेनिज्म ऑफ ब्लड क्लॉटिंग. ब्लड क्लॉटिंग पढ़ने से पहले हम लोग ब्लड क्लॉटिंग के फैक्टर्स मतलब जो हेल्प करते हैं ब्लड क्लॉटिंग में वो डिस्कस करते हैं. सो देर आर टोटल 13 फैक्टर्स. पॉइंट टू बी नोटेड, नंबर वन इज देर इज नो फैक्टर सिक्स. देर इज नो फैक्टर सिक्स एंड विटामिन के इज नेसेसरी फॉर द सिंथेसिस ऑफ फैक्टर 2, 7, 9 एंड 10. Once again, I am repeating, there is no factor 6 and vitamin K is necessary for synthesis of factors 2, 7, 9 and 10. So now we'll be talking about factors. Factor 1 is fibrinogen, factor 2 prothrombin, factor 3 thromboplastin, factor 4 calcium, factor 5 labile factor, factor 7 stable factor, factor 8 anti-hemophilic factor, factor 9 Christmas factor, factor 10 Stewart factor, factor 11 plasma thromboplastin antecedent, factor 12 Hickman factor and factor 13 fibrin stabilizing factor. ये सब factors आपको learn होने ही चाहिए. Blood clotting के major process, first vasoconstriction हो जाएगा, फिर उस affected area में platelet plaque का formation हो जाएगा, finally blood coagulation and then fibrinolysis. सो बेसिकली एक्सट्रिंसिक पाथवे और इंट्रिंसिक पाथवे ये दो अलग पाथवेज है. अगर एक्सटर्नल ट्रॉमा की वजह से एक्सटर्नली अगर आपको ब्लीडिंग हो रही है देन एक्सट्रिंसिक पाथवे विल प्रोसीड एंड इंटरनल ट्रॉमा की वजह से हो रहा होगा देन इंट्रिंसिक पाथवे विल प्रोसीड. सो टू स्टार्ट विथ बोथ दीज पाथवेज, फर्स्ट फॉर एक्सट्रिंसिक पाथवे थ्रोम्बोप्लास्टिन इज रिलीज बाय द डैमेज टिश्यू सेल्स एंड दिस एंटर्स द ब्लड, फिर वो एक्सट्रिंसिक पाथवे को स्टिम्युलेट करेगा. और अगर प्लेटलेट्स आर अधेर्ड टू द ब्लड वेसल लाइनिंग देन इट विल स्टिम्युलेट इंट्रिंसिक पाथवे. दोनों के इनिशियल स्टेजेस टू इनिशिएट द प्रोसेस इज डिफरेंट, सो कीप दैट इन माइंड. फिर एक्सट्रिंसिक पाथवे और इंट्रिंसिक पाथवे दोनों काम करेंगे एंड अल्टीमेटली दे विल कम टू अ कॉमन पाथवे. सो फाइनली प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर कम्स इन द पिक्चर. दिस प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर एक्टिवेट्स प्रोथ्रोम्बिन, देन इट गेट्स कन्वर्टेड इन टू थ्रोम्बिन. Thrombin catalyzes the conversion of fibrinogen to fibrin, insoluble threads. अभी अगर ये insoluble होंगे तो ही it will form a clot. ये solubilize हो जाते हैं बाद में, which is known as fibrinolysis. मतलब finally जब healing process complete हो जाता है तो fibrinolysis takes place. तो तभी ये fibrin threads solubilize हो जाते हैं. I'll repeat the entire process once again. दो पाथवेज है, एक एक्सट्रिंसिक एंड इंट्रिंसिक. अगर एक्सटर्नल ट्रॉमा की वजह से ब्लीडिंग हो रहा है देन एक्सट्रिंसिक पाथवे विल प्रोसीड. इंटरनल ट्रॉमा की वजह से ब्लीडिंग हो रहा है इंट्रिंसिक पाथवे विल प्रोसीड. दोनों के इनिशिएशन स्टिम्युलेशन पॉइंट्स अलग अलग है. अगर थ्रोम्बोप्लास्टिन सिक्रीट हो रहा है ब्लड में वाया द डैमेज टिश्यू सेल्स देन एक्सट्रिंसिक पाथवे विल प्रोसीड. अगर प्लेटलेट्स एधेर हो रही है ब्लड वेसल के लाइनिंग में देन इंट्रिंसिक पाथवे विल प्रोसीड. So finally they both will come together at a common point where they will activate prothrombin activator. Then prothrombin activator gets activates prothrombin. Prothrombin gets converted into thrombin. Thrombin catalyzes the conversion of fibrinogen to fibrin insoluble threads. Finally they assemble and forms a clot. This was all about blood clotting. हमने blood clotting के factors देखे, चार major steps देखे, vasoconstriction, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन, फाइनली ब्लड कोएगुलेशन एंड देन फिब्रिनोलाइसिस. एक बार हील हो गया तो यही फिब्रिन के थ्रेड सोल्यूबलाइज हो जाएंगे एंड दिस इज नोन एज फिब्रिनोलाइसिस. लाइसिस मींस ब्रेकिंग, तो फिब्रिन के थ्रेड्स अपने आप चले जाएंगे. ओके एंड टू मेजर पॉइंट्स, नो फैक्टर सिक्स एंड विटामिन के नेसेसरी फॉर सिंथेसिस ऑफ फैक्टर्स 2, 7, 9 एंड 10. इंपॉर्टेंस ऑफ ब्लड ग्रुप्स. बेसिकली ये ब्लड ग्रुप्स को ना ऑन द बेसिस ऑफ एंटीजन क्लासिफाई करते हैं. और हमारे पास दो सिस्टम है, एक एबीओ सिस्टम और दूसरा रिसेस सिस्टम. पहले हम लोग एबीओ सिस्टम देखते हैं. इस एबीओ सिस्टम के अकॉर्डिंग चार ब्लड ग्रुप्स बने हैं, ए बी ए बी और ओ. ए ब्लड ग्रुप के सरफेस पे एंटीजन ए है, बी ब्लड ग्रुप के सरफेस पे एंटीजन बी है,
ए बी ब्लड ग्रुप के सरफेस पे एंटीजन ए और बी दोनों है और ओ में कोई भी एंटीजन नहीं है। मतलब अभी ये क्लियर हो गया कि एंटीजन ऑन द सरफेस ऑफ आरबीसी उसी के बेसिस पे ये ब्लड ग्रुप्स क्लासिफाई किए गए ए बी एंड ओ। अभी यहाँ पे दो मेजर पॉइंट्स हैं, एक तो हीमोलाइसिस या ब्लड ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस होते हैं, वो कब होते हैं? अगर आपने ए ब्लड ग्रुप वाले इंसान को ब्लड ग्रुप बी दे दिया बाय मिस्टेक, ए ब्लड ग्रुप वाले इंसान को ब्लड ग्रुप बी दे दिया। अभी ब्लड ग्रुप बी में बी एंटीजन है, ठीक है, तो ये बी एंटीजन जब ब्लड ग्रुप ए वाले इंसान के बॉडी में जाएगा तो इट विल रिकॉग्नाइज दीज एज एन एंटीजन, इमीडिएटली एंटीबॉडी बनाएगा एंड दिस एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन विल लीड टू हीमोलाइसिस ब्लड ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस अल्टीमेटली लीडिंग टू डेथ। इसीलिए कभी भी बाय मिस्टेक ऑल्सो वी शुड टेक केयर वेल ट्रांसफ्यूजिंग एनी काइंड ऑफ ब्लड, ब्लड ग्रुप डिटर्मिनेशन करना बहुत नेसेसरी है। नेक्स्ट पॉइंट इज ब्लड ग्रुप ए बी इज कॉल्ड एज यूनिवर्सल रिसिपियंट एंड ब्लड ग्रुप ओ इज कॉल्ड एज यूनिवर्सल डोनर। सिंपल लॉजिक है दोनों के। देखो ब्लड ग्रुप ओ के सरफेस पे कोई भी एंटीजन नहीं है, भाई अगर इसके सरफेस पे एंटीजन ही नहीं है तो अगर इसको किसी भी ब्लड ग्रुप में दे दो, ए वाले इंसान में दे दो, बी वाले इंसान में दे दो या ए बी वाले इंसान में दे दो, देयर इज नो एंटीजन, सो द बॉडी वोंट रिकॉग्नाइज एनीथिंग एज एन फॉरेन सब्सटेंस एंटीजन, एंटीबॉडी प्रोड्यूस नहीं होगी एंड देयर इज नो चांस ऑफ एनी काइंड ऑफ एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शंस। ब्लड ग्रुप ए बी इसको इसलिए ओ वाले ब्लड ग्रुप को सबको दे सकते हैं क्योंकि इसके सरफेस पे कोई एंटीजन नहीं है, नो चांस फॉर एनी एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। अभी ब्लड ग्रुप ए बी, ए बी इज नोन एज यूनिवर्सल रिसिपियंट, व्हाई? बिकॉज ए बी में ऐसी एबिलिटी है कि ये ब्लड ग्रुप ए या बी के लिए कोई भी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं करता, इसीलिए ए बी इज नोन एज यूनिवर्सल रिसिपियंट। देखो वो ओ से तो ब्लड ग्रुप ले ही सकते हैं क्योंकि ओ में कोई एंटीजन नहीं है तो ये कोई एंटीबॉडी उसके अगेंस्ट बनाएगा नहीं, और ए और बी भी ले सकता है क्योंकि इसमें एक एबिलिटी है कि इट डज नॉट प्रोड्यूस एनी काइंड्स ऑफ एंटीबॉडी अगेंस्ट दीज टू एंटीजन्स, अगेंस्ट द एंटीजन ऑफ आरबीसी लोकेटेड इन ब्लड ग्रुप ए एंड ऑल्सो इन बी। सो दिस वॉज ऑल अबाउट ए बी एंड ओ। नाउ विल टॉक अबाउट द रिसेस सिस्टम। सो रिसेस सिस्टम में क्या है, आरबीसी मेम्ब्रेन हैव रिसेस एंटीजन और रिसेस फैक्टर। 85% ऑफ पीपल आर रिसेस पॉजिटिव एंड दे डू नॉट मेक रिसेस एंटीबॉडीज। जो रिसेस पॉजिटिव है वो रिसेस एंटीबॉडीज नहीं बनाते एंड 15% ऑफ पीपल हैव नो रिसेस एंटीजन, दैट इज दे आर रिसेस नेगेटिव एंड दे आर कैपेबल ऑफ मेकिंग रिसेस एंटीबॉडी। मतलब रिसेस भी एबीओ सिस्टम की जैसे ही है, रिसेस एक एंटीजन है, अगर ये एंटीजन प्रेजेंट है सरफेस पे सो दे आर रिसेस पॉजिटिव बट दे डोंट मेक रिसेस एंटीबॉडीज। 85% ऑफ पीपल आर रिसेस पॉजिटिव एंड दोस 15% हु डोंट हैव रिसेस एंटीजन, दे आर रिसेस नेगेटिव बट दे आर कैपेबल ऑफ मेकिंग रिसेस एंटीबॉडीज। सो दिस वॉज ऑल अबाउट आर ब्लड चैप्टर। वी हैव कंप्लीटेड इन टू वीडियोज एंड हियर वी आर फाइनली एंडिंग आर वीडियो। थैंक यू।